या सामान हटाने का क्या इस तरीके की। टीकमगढ़ में मौसम के बदलाव की वजह से किसानों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ तेज बारिश और ओलावृष्टि होने से फसलें खराब हो चुकी हैं, जिसके चलते किसानों ने ट्रैक्टर ट्रॉलियों में ओले भरकर सड़क पर जाम लगाया और सरकार से मुआवजे की मांग की। इस पर एसडीएम ने किसानों को खुद ओला प्रभावित गांवों का दौरा करने और तबाह हुई फसलों का सर्वे कर पीड़ितों को जल्द से जल्द मुआवजा राशि प्रदान करने का आश्वासन दिया। आपकी सर्वे हो गई, अधिकारी भी आ गए थे। तो सर्वे हो जाता है, आज तक कोई नुकसान का भरपाई नहीं हुई आप लोग? कोई भी नहीं हुई, कोई ने मिलाया कि 2 जानवर भी मर गए। अच्छा, तो आप लोगों का बहुत नुकसान, कितना नुकसान हुआ है? कोई पूरा हो गया है सब। अच्छा, कुछ नहीं मिला है। कुछ नहीं मिला? नहीं बचा नहीं। क्या क्या बोए थे? किसी गेहूं, चना, मसूरी, सरसों, जवार, टमाटर नहीं बचे। कुछ नहीं बचा? कुछ नहीं बचा है, पूरा हो गया। हुआ आप लोगों का? पूरे में पूरा हुआ है, एक दाना नहीं बचा है कुछ भी। पूरी फसल नष्ट हो गई? पूरी फसल नष्ट हो गई, कुछ नहीं बचा है। क्या क्या बोए थे आप वैसे? चना था, मसूर थी, गेहूं था, टमाटर थे। और कुछ हानि पहुंची क्या आप? और नहीं, एक जानवर पड़िया मर गई, मैंने जानवर मरा है, एक बाहर बंधी थी, उसमें ओले गले तो वो भी मर गई। अच्छा, और भी नुकसान हुआ है? और तो अब नुकसान तो होता ही रहता है जब ओले गिरते तो। पिछली बार आपका पिछले साल ओले गिरे थे 2012 में, 13 फरवरी को। आज तक कुछ नहीं मिला है। जो अभी औरदा का भी नहीं मिला है, अभी तक कुछ नहीं मिला? कुछ नहीं मिला है। तो शासन से कोई। शाजापुर में काला पीपल के जनपद शिक्षा अधिकारी ने नवाचार पहल करते हुए ब्लॉक के शासकीय स्कूलों के शिक्षकों और बच्चों को स्वेटर बांटे। इस कार्यक्रम में उन्होंने सरकारी स्कूलों के स्तर को बढ़ावा देने और नवाचार पहल के माध्यम से लोगों को सरकारी स्कूलों में बच्चों को पढ़ाने के लिए जागरूक किया। उदासीनता